بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم dear students, today our lecture is about stack. That what is stack? Okay, stack data structure. So stack is a logical data structure. What is mean by logical data structures? Means storing and organizing of data in computer memory, particularly RAM, that is called logical data structure, while physical data structure is storing and organizing of data in secondary memory. That was the physical data structure. And what is the static data structure? Stack is a static data structure. Static data structures means that you cannot change the size of the stack during program execution. When you implement the stack by using array, but if you implement the stack by using linked list, then you can change it. Okay, but stack is a static data structure. Static data structure is their data structure where you cannot change the size of the data structure, and it is a linear data structure. Linear data structures mean there is one preceding and one succeeding elements in the data structure. Okay, so stack is logical, static and linear data structures. Only two operations are possible in stack. One is the insertion operation, that is called push operation or pushing or stacking operation, and the other operation is a deletion operation or pop operation. This is also called popping or unstacking. These operations occurs at only one end of the stack, called top of the stack. Okay, so top is the end from where insertion and deletion of the stack are possible. Okay, and before operations, before these operation, before insertion or before deletion, we have to check these two condition. Overflow condition, when you want to do the insertion operation, so you have to check the overflow condition. And when you delete elements from stack, then you first have to check the underflow condition. So overflow condition is that when you want to insert element into a data structure and there is no space in the data structure to hold or store other values that you want to insert. So that status is called overflow state. Okay, so when you want to insert elements and there is no space in the data structures to put those values, this condition is called overflow condition. So you have to check overflow condition before insertion operation, that whether there space is available in the data structure or not. So if space is available, you can do the insertion operation, but if space is not available in the data structure, then you cannot do the insertion operation, and this is called overflow condition. Okay, and underflow condition is that condition when you want to delete element from a data structure and there is no element in the data structure to delete. So what you want to delete and you cannot delete anything from an empty data structure, so this is called underflow condition. So before deletion or before pop operation, you have to check the underflow condition, that whether an element is there in the data structure or not. If an element exists, then you can delete that element, but if element is not there, then you cannot delete anything from their data structures. Okay, so stack work on LIFO or FILO mechanism. LIFO stands for last in first out or first in last out. It means that the element that is inserted at the end will be deleted first or will be pop first. Okay, first in last out, or the element that is inserted first will be deleted at the end. Okay, jo sabse pehle aayega wo sabse baad mein jayega. Theek hai, isko hum kehte hain LIFO or FILO mechanism. अब डेली लाइफ एग्जांपल्स में जिस तरह के डिश रैक्स हो गए, ठीक है, या बुलेट मैगज़ीन, तो आप अगर मैगज़ीन में बुलेट इंसर्ट करते हैं तो जो बुलेट आपने सबसे पहले इंसर्ट किया है वो सबसे लास्ट में फायर होगा, और जो लास्ट में आपने इंसर्ट किया है वो सबसे पहले फायर होगा. सो दिस इज़ द बेस्ट एग्जाम्पल फॉर स्टैक. ठीक है, कि आप किस तरह से जो है, या डिश रैक है तो जो डिश आपने पहले डाला है वो सबसे बाद में, सबसे लास्ट में जो है वो पॉप होगा.
ठीक है। और कंप्यूटर एग्जांपल्स अगर हम देख लें तो जो हमने रिकर्जन का पढ़ लिया, रिकर्जन वो फंक्शन है दैट रिपीट्स इटसेल्फ अगेन एंड अगेन। तो जो सबसे लास्ट में जिसमें आपका केस है, बेस केस है, तो बेस केस वाला कंडीशन जो है रिकर्जन, वो फंक्शन सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा, और जो जो सबसे पहले कॉल हुआ है वो सबसे बाद में एग्जीक्यूट होगा। तो रिकर्जन हो गया या नेस्टिंग ऑफ लूप्स हो गए या प्रोसीजर्स हो गए, तो ये हमारे पास है, या फंक्शंस मेथड्स, ठीक है। तो जो सबसे दरमियान वाला होगा नेस्टेड फंक्शन लूप होगा या नेस्टेड फंक्शंस हो गए, तो जो दरमियान में है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा, और जो सबसे पहले कॉल हुआ है, ठीक है, तो या सबसे पहले जो लूप है आउटर लूप, वो लास्ट में जो है वो एग्जीक्यूट होगा। तो ये कंप्यूटर एग्जांपल्स है। पॉलिश नोटेशंस हो गया, इनफिक्स, इसकी यूजेज है स्टैक में, अगर आप इनफिक्स से प्रीफिक्स में या पोस्टफिक्स में लेके जाना चाहते हैं तब भी आप पॉलिश नोटेशंस, ठीक है, तो वो आप इसको कैस जो है इसमें स्टैक यूज़ होता है। से फॉर एग्ज़ाम्पल ये अब हमारे पास है 5 + 6, तो इसमें से ऑपरेटर जो है वो दरमियान में आया है दो ऑपरेंड्स के, तो इसको हम कहते इनफिक्स। अगर हम इस तरह से लिख देते हैं +5 और 6, तो इसको हम कहते हैं प्रीफिक्स, और अगर हम इस तरह से लिख देते हैं 5 6 प्लस इस तरह से लिख देते हैं, तो हम इसको कहते हैं पोस्ट फिक्स नोटेशंस, ठीक है। इनफिक्स, प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स, तो इनफिक्स से प्रीफिक्स में लेके जाना या पोस्टफिक्स में इसकी कन्वर्जन जब हम करेंगे तो स्टैक्स उधर भी हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और अगर आपके पास स्केजुलिंग में इस तरह का मैकेनिज्म हो, लास्ट इन फर्स्ट आउट आपको इसकी ज़रूरत हो, इस तरह की मैकेनिज्म की, तब भी आप जो है यू कैन यूज़ द स्टैक, ओके। तो इससे पहले स्लाइड में हमने पढ़ लिया कि स्टैक पर दो ऑपरेशंस जो है वो पॉसिबल है, वन इज़ द पुश ऑपरेशन एंड द अदर वन इज़ द पॉप ऑपरेशन। सो पुश मींस इंसर्शन, ठीक है, और पुश और पॉप हम दोनों एक ही साइड से करते हैं टॉप ऑफ द स्टैक, वो हमें शो करता है कि ये टॉप जो है कि अब हम स्टैक की कौन सी लोकेशन पे है, ठीक है। तो टॉप इज़ जस्ट लाइक अ पॉइंटर, ये हमें बताता है कि हम स्टैक की कौन सी लोकेशंस पे है, ठीक है। तो इंसर्शन और इससे डिलीशन एक ही साइड पे कर सकते हैं स्टैक से, एंड दिस साइड इज़ कॉल्ड टॉप ऑफ द स्टैक। तो इस हमारे पास स्टैक को डिनोट करता है, पुश इज़ द नेम ऑफ द एल्गोरिथम, टॉप हमारे पास टॉप को रिप्रेजेंट करता है, एक्स वो एलिमेंट है जिसको हम इंसर्ट करना चाहते हैं, एंड इन शोज द साइज ऑफ द स्टैक, ओके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले ओवरफ्लो कंडीशन चेकिंग है, क्योंकि अगर आप इंसर्शन करना चाहते हैं, पुश ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं, तो बिफोर पुश और बिफोर इंसर्शन यू हैव टू चेक द ओवरफ्लो कंडीशन। सो ओवरफ्लो कंडीशन ये है कि इफ टॉप इज ग्रेटर देन आर इक्वल टू एन, अगर टॉप की वैल्यू हमारे पास ग्रेटर है या इक्वल है, ग्रेटर तो नहीं हो सकती लेकिन इक्वल हो सकती है, ठीक है। तो अगर टॉप की वैल्यू ऑलरेडी उसमें इंसर्शन हुई है और टॉप इंक्रीमेंट होते होते एन तक पहुंच गया है, तो इट मींस कि आपके पास स्टैक जो है वो फुल है, और देयर इज़ नो स्पेस अवेलेबल फॉर द न्यू एलिमेंट्स। आप यूज़र को एक प्रॉपर मैसेज डिस्प्ले करें कि स्टैक इज़ फुल, और कंट्रोल जो है वो रिटर्न कर ले, ठीक है। इधर से कंट्रोल इस जो प्रोसीजर है या फंक्शन है या एल्गोरिथम है, इससे कंट्रोल क्या करें, रिटर्न कर ले एंड इफ, ये इधर if की बॉडी एंड हो गई, उसके बाद एक्चुअल इंसर्शन है। अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो एल्स आप क्या करें, इधर एल्स भी लगाना ज़रूरी है। इस एंड इफ को अगर हम इधर लेके आए तो ये बेस्ट होगा, ठीक है। तो इंक्रीमेंट कर दे टॉप को, टॉप को टॉप +1 कर दें, और इस ऑफ टॉप, जब आप टॉप को इंक्रीमेंट करते हैं तो उसके बाद आप उस लोकेशन पे, टॉप के लोकेशन पे आप क्या असाइन कर दें उसको, ये एक्स जो वैल्यू आपने पास की है वो आप असाइन कर दें, तो इस तरह से इंसर्शन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने ओवरफ्लो कंडीशन चेक की, अगर ओवरफ्लो कंडीशन
सेटिस्फाई करता है तो तब तो स्टैक फुल है। अगर ये स्पेसिफाई नहीं करता, सेटिस्फाई नहीं करता, ठीक है, ये कंडीशन, तो आप एल्स पे जाए, इधर एल्स ज़रूर लिख के, ठीक है, इधर एल्स और ये इंड एफ इधर हो जाएगा, ठीक है। इसको मेरे ख्याल में अभी ही चेक कर लेते हैं, कीप कर दें, इसको अभी टिक कर लेते हैं ताकि बाद में फिर मसला ना हो। इसको अब कर दे एल्स, ELS, ठीक है, और इस इंड एफ को आप इधर से, ठीक है, इस इंड एफ को शिफ्ट कंट्रोल एक्स और इधर से आप इसको कट करके इधर लेके आए, ठीक है, कंट्रोल वी, अब ठीक रहेगा, ठीक है। शिफ्ट F5 दोबारा से आ जाते हैं, ये अब हमारे पास ठीक हो गया, एल्स पे लेके आए, ठीक है। ये हमारे पास स्टैक का प्रोसीजर था, पुश का, कि आप इंसर्शन जो है वो किस तरह से करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो है पॉप का ऑपरेशन है, कि अगर आप पॉप करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहें, तो सेम इट इज़, इधर भी इस इंड एफ को इधर लेके आए, एल्स पे लेके आए। अगर अंडरफ्लो कंडीशन नहीं है तो तब हमारे पास क्या हो, तब हमारे पास अगर अंडरफ्लो कंडीशन स्पेसिफाई नहीं करता तो तब हमारे पास डिलीशन हो, ठीक है। कंट्रोल एक्स और इसको इधर हमने पुट के कंट्रोल वी इंड एफ और इधर हम लिखेंगे एल्स, ELSE, ठीक है, शिफ्ट F5। ओके, तो सबसे पहले वो पॉप ऑपरेशन में हम क्या करेंगे, एस डिनोट करता है स्टैक को, टॉप करंट लोकेशन है कि टॉप में हम है किधर, ठीक है। तो सबसे पहले अंडरफ्लो कंडीशन है, इफ टॉप इज लेस देन आर इक्वल टू ज़ीरो, इट मींस के टॉप डिक्रीमेंट होते होते आप ज़ीरो पे आ गया है, आपने वैल्यू डिलीट की है, टॉप डिक्रीमेंट होता जाएगा, जब आप इंसर्शन करते हैं तो टॉप इंक्रीमेंट होता जाएगा, ठीक है। प्रोसेस इस तरह है कि जब आप टॉप इनिशियली क्या है, टॉप इनिशियली है ज़ीरो लोकेशन पे, ठीक है, ज़ीरो लोकेशन पे, जब आप कोई वैल्यू इंसर्ट करते हैं, जब आप वैल्यूज क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं कोई वैल्यू पो, उसमें एक्स आपने पुट किया, तो टॉप इंक्रीमेंट हो के क्या, किस पे आ जाएगा, टॉप हो जाएगा वन पे, ठीक है। लेकिन जब आप डिलीशन करते हैं, टॉप ऑलरेडी डिक्रीमेंट, टॉप डिक्रीमेंट होता जाएगा, जब डिलीशन करते हैं तो टॉप डिक्रीमेंट होता है, ठीक है। जब आप डिलीशन करते हैं, टॉप डिक्रीमेंट होते होते ज़ीरो पे आ गया है, तो इट मींस देयर इज़ नो स्पेस इन द स्टैक, देयर इज़ नो वैल्यू इन द स्टैक टू बी डिलीटेड, डिलीशन के लिए, फॉर डिलीशन, डिलीशन के लिए कोई भी वैल्यू नहीं है जिसको आप डिलीट कर दें। तो इफ़ टॉप इज़ लेस देन तो नहीं होगा, लेकिन ज़ीरो होगा, ठीक है, लेस देन लगा भी दे तो कोई मसला नहीं। इफ़ टॉप इज़ इक्वल टू ज़ीरो देन स्टैक इज़ एम्प्टी, और कंट्रोल क्या कर ले, रिटर्न कर ले, इधर से कंट्रोल जाए। एल्स अगर ये ना हो तो आप क्या कर ले, स्टॉक स्टैक ऑफ टॉप को, टॉप जो लोकेशन है उसको असाइन कर दें नल, मींस वैल्यू डिलीट हो, और टॉप आपके पास क्या हो, डिक्रीमेंट हो। अगर ये वैल्यू आपने डिलीट भी ना की, टॉप को डिक्रीमेंट कर दिया, टॉप माइनस माइनस, तब भी इस पे रिस्ट्रिक्शंस है कि ये करंट लोकेशन को कोऑर्डिनेट करता है टॉप, तब भी ठीक है, टॉप डिक्रीमेंट हो गया बस, ठीक है। अगर टॉप आप डिक्रीमेंट नहीं करते तो फिर कंट्रोल उधर रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि स्टैक ऑफ टॉप की वैल्यू को हमने नल कर दिया, उसकी वैल्यू हमने बिल्कुल रिमूव ही कर दी, और उसके बाद टॉप को हमने डिक्रीमेंट कर दिया, ठीक है। तो ये अब ये प्रोसीजर जब कॉल होगा, पॉप का ऑपरेशन जब कॉल होगा, तो अगर अंडरफ्लो कंडीशन नहीं है तो ये क्या करेगा, स्टैक ऑफ टॉप को नल करेगा, और टॉप जो है ये डिक्रीमेंट होता जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास है दो प्रोसीजर्स स्टैक के, स्टैक में आप इंसर्शन किस तरह से करते हैं, और
डिलीशन किस तरह से करते हैं, दोनों एक ही साइड से करते हैं, जिसको हम कहते हैं टॉप ऑफ द स्टैक। ठीक है, अब अगर इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से देख लें तो थोड़ा हम इम्प्लीमेंटेशन देख लेते हैं। ये देख ले, हैश इंक्लूड, ये हेडर फाइल है, ये मेन फंक्शन है। उसके बाद क्लियर स्क्रीन, स्क्रीन को क्या कर दो, क्लियर कर दो। उसके बाद टॉप को हमने टॉप असाइन किया इंटीजर टाइप, और उसको असाइन कर दिया क्या कौन सी वैल्यू, हमने डिक्लेयर किया इंटीजर टाइप और असाइन कर दी माइनस वन। माइनस वन मीन्स देयर इज नथिंग, क्योंकि इसकी इम्प्लीमेंटेशन हम एरे के थ्रू करते हैं। तो हमने इधर इंटीजर टाइप एक ऑप्शन लिख दिया, और ये वेरिएबल ऑप्शन आई जो कि डिनोट करेगा स्पेसिफिक लूप के लिए हमने यूज़ किया, या इसमें मेरे ख्याल में आई तो किधर यूज़ नहीं हुआ, तो इस आई को हाँ हो गया है। किस लिए हमने यूज़ किया है, इसको हमने ट्रेवर्सिंग के लिए यूज़ किया है। ठीक है, तो वो हम देखेंगे कि किस लिए यूज़ किया। तो आई हमारे पास एक वेरिएबल है, और वैल्यू एक वेरिएबल है जिसको हम इंसर्ट करना चाहते हैं कि कौन सी वैल्यू हम करना चाहते हैं। स्टैक हमारे पास स्टैक है, और ये इसकी साइज़ है कि टोटल 5 वैल्यूज़ है। वाइल ऑप्शन, तो ऑप्शन में इससे पहले कौन सी वैल्यू होगी, क्योंकि ऑप्शन को तो हमने कोई वैल्यू दी ही नहीं है, तो ये गार्बेज वैल्यू लेगा। गार्बेज वैल्यू क्या है कि उसमें से कोई उस मेमोरी लोकेशन पे, क्योंकि वेरिएबल तो एक्चुअली मेमोरी लोकेशन है, उस मेमोरी लोकेशन पे जो भी डाटा पड़ा हुआ होगा वो मेमोरी लोकेशन, उसको हम कहते हैं, उस वैल्यूज़ को हम कहते हैं गार्बेज वैल्यू। हमने वैल्यू असाइन नहीं की, जो भी वैल्यू हो वो वैल्यू ज़रूरी नहीं कि वो इक्वल टू ज़ीरो होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नॉट इक्वल टू ज़ीरो, जब तक ये ज़ीरो ना हो तो तब तक हमारे पास ये काम करो। वह पुश के लिए वन कीबोर्ड से वन प्रेस करो, पॉप के लिए टू प्रेस कर लो अगर आपने पॉप ऑपरेशन करनी है। अगर आपने वैल्यूज़ प्रिंट करनी है स्टैक की तो आप 3 यूज़ करो, और अगर आपने एग्जिट करनी है तो 0 प्रेस करो, एग्जिट होता जाएगा। और अगर आपने कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू रखी है, इसमें एक डिफ़ॉल्ट केस है, तो वो फिर क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले इधर तक हमने पढ़ लिया कि ये हमारे पास ये केसेस है। ठीक है, और उसके बाद आप CN के थ्रू वो ऑप्शन एंटर करेंगे। ठीक है, जो जिसमें ऑलरेडी गार्बेज वैल्यू है, वो ज़रूरी नहीं कि गार्बेज वैल्यू आपके पास इक्वल टू ज़ीरो होगा। ठीक है, कोई अदर वैल्यू हो अदर देन ज़ीरो हो तो कंट्रोल इस पे आएगा। ठीक है, अगर आप वैल्यू असाइन करना चाहें तब भी आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो CN ऑप्शन, इधर से आप ऑप्शन देंगे, कंसोल इनपुट, आप इनपुट देंगे ऑप्शन को, तो ऑप्शन को आप 1, 2, 3 और 0, इन 4 ऑप्शंस में कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई और भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आपके पास सिर्फ क्या हो ये 4 हो। लेकिन अगर आपने कोई और ऑप्शन चेक किया तो बार बार ये प्रिंट होता जाएगा, क्योंकि वो तो ये इक्वल नहीं होगा 0 के, ये वाइल लूप एग्जीक्यूट होता जाएगा। जब तक आप 0 प्रेस नहीं करेंगे तब तक ये एग्जिट नहीं होगा। ठीक है, स्विच पे आ गए, स्विच पे ऑप्शन पे आ गए, आपने 1 प्रेस किया है, 2 प्रेस किया है, 3 प्रेस किया है, या 0 प्रेस किया है। ठीक है, कौन सी आपने वैल्यू प्रेस की है। से फॉर एग्ज़ाम्पल हमने 1 प्रेस किया तो केस जाएगा केस 1 पे, इस पे आएगा। ठीक है, मल्टीपल केसेस है स्विच में, जिस केस पे आप जाना चाहें। तो ये पुश ऑपरेशन के लिए है, इफ़ टॉप इज़ ग्रेटर देन आर इक्वल टू 4, ग्रेटर तो नहीं हो सकता किसी हाल में, लेकिन इक्वल टू 4 हो, अगर ये इक्वल टू 4 हो 0 से लेकर 4 तक, क्योंकि हमारे पास 5 वैल्यूज़ हम इंसर्ट करना चाहते हैं, तो ये हमारे पास ओवरफ्लो हो जाएगा। तो अगर ओवरफ्लो हो, अब फर्स्ट टाइम है तो फर्स्ट टाइम तो ओवरफ्लो नहीं होगा, ये इफ एग्जीक्यूट नहीं होगा फर्स्ट टाइम पे। जब आपके पास स्टैक फुल हो और आप इंसर्शन करना चाहे तो तब आपके पास ये ओवरफ्लो कंडीशन चेक होगा, ये ट्रू होगा ये कंडीशन, और कंट्रोल इधर आएगा तो आपको कहेगा कि स्टैक जो है वो फुल है, और ब्रेक कर दिया मींस दोबारा से अगर आप कोई ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहे तो दोबारा इससे जाए, किस केस से ब्रेक कर लें,
ठीक है, ये आप लोगों ने लैंग्वेज में ऑलरेडी पढ़ा हुआ होगा कि स्विच किस तरह से काम करता है। तो ब्रेक कर दे, कंट्रोल स्विच के बाहर आ जाएगा, ठीक है, स्विच बाकी जो है वो एग्जीक्यूट नहीं होंगे। अगर आपने ब्रेक स्टेटमेंट नहीं लगाया तो नीचे जितने भी वो है स्टेटमेंट्स वो एग्जीक्यूट होंगे, ठीक है। इधर हमने ब्रेक कर दिया, एल्स पे फर्स्ट टाइम तो कंट्रोल एल्स पे आएगा क्योंकि ऑप्शन पे आपने वन प्रेस किया है। टॉप में इनिशियल वैल्यू क्या है, इनिशियल वैल्यू माइनस वन है जो ग्रेटर नहीं है फोर से, तो एल्स पे आएगा। एंटर वैल्यू टू पुश, कौन सी वैल्यू आपने पुश करनी है वो वैल्यू आप एंटर कर दें, टॉप को इंक्रीमेंट कर दें, और उस टॉप को, टॉप जब इंक्रीमेंट होता हो जाएगा तो माइनस वन से ये क्या हो जाएगा, स्टैक ऑफ ज़ीरो, टॉप प्लस वन तो ज़ीरो लोकेशन, एरे ऑफ ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं तो ज़ीरो माइनस वन के साथ अगर वन ऐड कर दें तो ज़ीरो आ जाएगा। तो स्टैक ऑफ टॉप पे आप वो वैल्यू जो आपने इधर कीबोर्ड से एंड की है वो स्टैक ऑफ ज़ीरो पे जो है वो इंसर्ट होती जाएगी, वो पुश हो जाएगी, ठीक है, इंसर्शन ऑपरेशन हो गया। उसके बाद ये ब्रेक है, ये ब्रेक किस लिए है, इस केस को ब्रेक करने के लिए, ठीक है। और अगर आपने पॉप यूज़ किया वैल्यू टू आपने कीबोर्ड से एंटर की ऑप्शन में, तो ये केस टू पे जाएगा। केस टू में क्या है कि अगर टॉप आपके पास इक्वल टू माइनस वन हो, लेस देन आर इक्वल टू माइनस वन, अगर आप इक्वल माइनस वन कर दें जिधर, जिस तरह आप इधर भी कर सकते हैं, टॉप इज़ इक्वल टू फोर, डबल इक्वल साइन लगा देते हैं, ठीक है, तब भी ठीक है। लेकिन अगर आप ग्रेटर देन लगा दें कोई मज़ाक़ा नहीं, फोर तक जाएगा, फोर से आगे जाएगा ही नहीं, ठीक है। इधर भी ऑफ टॉप लेस देन आर इक्वल माइनस वन कर दें तो भी कोई वो नहीं है, ठीक है, टॉप इक्वल टू माइनस वन कर दे तब भी ठीक है। मींस के टॉप आपके पास खाली है, आपके पास स्टैक जो है वो खाली है और स्टैक में कोई वैल्यू नहीं है, तो आप क्या कर दें, स्टैक इज़ एम्प्टी ये मैसेज कर दे और ब्रेक कर दें। अगर ये ना हो, एल्स हो, तो स्टैक ऑफ टॉप को आप नल असाइन कर दें और टॉप को आप क्या कर दें, डिक्रीमेंट कर दें, ठीक है, तो डिक्रीमेंट होता जाएगा और ब्रेक कर ले। उसके बाद है अगर आपने वैल्यूज़ प्रिंट करनी है तो ऑप्शन में आप थ्री सेलेक्ट कर दें, केस थ्री पे जाएगा और जो करंट वैल्यूज़ है स्टैक तक वो आपके पास डिस्प्ले हो जाएगी बाय यूजिंग दिस लूप, फॉर आई इक्वल टू ज़ीरो टू आई लेस देन आर इक्वल टू टॉप आई प्लस प्लस, टॉप तक जाएगा ज़ीरो से टॉप तक, टॉप आपके पास फोर, फोर तक जाएगा, ठीक है, और वैल्यू डिस्प्ले करें और दरमियान में क्या, हर वैल्यू के दरमियान में स्लैश टी टैब एट स्पेसेस लगाएं, ठीक है। अगर ये नहीं लगाया तो सारी की सारी वैल्यूज़ एक ही जगह पे, एक ही वैल्यू, मतलब आपको फिर पता नहीं चलेगा ये एक वैल्यू है या मल्टीपल वैल्यूज़ है, ठीक है, वो आपके पास डिस्प्ले हो जाएगा। ये ब्रेक है इस केस थ्री के लिए और ये डिफ़ॉल्ट केस है। डिफ़ॉल्ट केस क्या है, डिफ़ॉल्ट केस में सिर्फ हमने ब्रेक लगा दिया। अगर आपने ज़ीरो वन वन टू थ्री, थ्री के अला थ्री आपने पुट नहीं किया, आपने ज़ीरो पुट किया तब भी ब्रेक पे आएगा। उधर स्विच में जो है, स्विच में दोबारा कंट्रोल स्विच पे जाएगा, ज़ीरो इज़ नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ज़ीरो इक्वल है ज़ीरो से, तो कंट्रोल इधर से क्या होगा, स्विच से बाहर आ जाएगा, एंड ऑफ द स्विच स्टेटमेंट वाइल से बाहर आ जाएगा और एंड ऑफ द वाइल लूप, वाइल से बाहर आके ये हमारे पास है गेट सी एच, गेट कैरेक्टर, हमसे एक कैरेक्टर लो, तो तब तक ये स्क्रीन इधर स्टक रहेगा जब तक हम कोई कीबोर्ड से एंटर ना कर ले, प्रेस ना कर ले, ठीक है। तो ये गेट सी एच उसके लिए है। एंड एंड ऑफ द मेन फंक्शन, मेन फंक्शन एंड हो गया, ये हमारे पास है स्टैक के ऑपरेशंस, ठीक है। होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब चेक कर लेते हैं कि हमारे पास टर्बो सी में, टर्बो सी पे जाते हैं, टर्बो सी और डेटा स्ट्रक्चर इस पे गए, उसके बाद हमने ओपन कर लिया। ओपन में जो भी बिन में हमारे पास, ये हमारे पास है स्टैक, तो स्टैक ऑपरेशंस, ये स्टैक डॉट सी पी पी, ये हमारे पास है वो कोड है जो अभी हमने चेक कर लिया, ठीक है। क्लियर स्क्रीन, टॉप माइनस वन, ऑप्शन आई स्टैक ऑफ टॉप वैल्यूज़,
ये वाइल लूप है, इसमें हमने ऑप्शन, तो अगर आप इधर ऑप्शंस को इनिशियलाइज़ भी कर दे तब भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप ऑप्शन को इसमें गारबेज वैल्यू रहना चाहे तो भी ठीक है, क्योंकि ऑप्शन इक्वल नहीं है ज़ीरो का, नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। ऑप्शन को हमने वैल्यू नहीं दी, गारबेज वैल्यू है तो गारबेज वैल्यू ज़रूरी नहीं कि ज़ीरो के बराबर ही हो, कोई भी वैल्यू हो सकती है, ठीक है। ये हमसे मांगेंगे, उसके बाद ये स्विच ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन आप सेलेक्ट करते हैं, तो ऑप्शन हमने इधर भी यूज़ किया है और इधर भी स्विच में भी यूज़ किया है एज़ अ केस के तौर पर, 1 2 3 केस पे जाएगा, और इधर अगर आपने ज़ीरो प्रेस किया ऑप्शन में, ठीक है, तो ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो इधर से आउट भी होता जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास केस वन है, केस वन, ठीक है, जो इंसर्शन के लिए है। स्टैक इज़ फुल, ये हमारे पास वो हो गया ओवरफ्लो कंडीशन चेकिंग, ये हमारे पास इंसर्शन हो गया, ठीक है। और उसके बाद अब अगर हम देखना चाहें तो केस टू हमारे पास डिलीशन के लिए है, तो डिलीशन में हम सबसे पहले अंडर फ्लो कंडीशन चेक करते हैं, उसके बाद वैल्यू डिलीट करते हैं, ठीक है। और ये हमारे पास ट्रेवर्सिंग है कि हम चेक कर लें कि स्टैक में कौन सी वैल्यूज़ है, और ये डिफ़ॉल्ट केस है ब्रेक, ठीक है। इधर हमारे पास स्विच की बॉडी जो है एंड हो जाएगी, इधर हमारे पास ये जो है ये जगह, इस पर हमारे पास वाइल की बॉडी जो है वो एंड है, उसके बाद गेट सी एच, और ये मेन की बॉडी जो है वो एंड है, ठीक है। हम इसको कंट्रोल F9 कर देते हैं, तो एंटर 1 पर फोश 2 पर पॉप, एंटर 3 पर प्रिंटिंग वैल्यूज़, अगर हम 3 प्रिंट करना चाहे, करंट वैल्यूज़ इन स्टैक कुछ भी नहीं है, तो हमारे पास दोबारा से वाइल पे आ गया कि आपने कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। मैं कहता हूँ 1, तो पुश कर दें वैल्यू, कौन सी वैल्यू पुश करनी है, 12 पुश हो गया। अब अगर मैं प्रिंट करना चाहता हूँ कि मुझे 3 कर दे, तो ये देख ले, करंट वैल्यूज़ इन स्टैक आर 12, कौन से ऑपरेशन करना है, 1, तो दोबारा वैल्यू कर दे 3, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, 13 भी इंसर्ट हो गया, टॉप इंक्रीमेंट हो गया, ठीक है। अब मैंने दोबारा से इंसर्शन करनी है पुश ऑपरेशन, तो मैंने वैल्यू पुट की 14, ओके, 14 12 13 14 इंसर्ट हो गए, टॉप 0 1 2 2 तक चला गया। अब मैं दोबारा से इंसर्शन करना चाहता हूँ, ठीक है, 15 वैल्यू, 15 भी इंसर्ट हो गया, टॉप इंक्रीमेंट होके 3 तक चला गया। अब दोबारा से मैं इंसर्शन ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहता हूँ, टॉप की वैल्यू क्या, और इसको वैल्यू मैंने दी 16, टॉप हो गया 4 तक चला गया, 0 1 2 3 4, ठीक है। अब अगर मैं प्रिंट करना चाहता हूँ, तो ये देख ले, करंट वैल्यूज़ इन स्टैक आर 12 13 14 एंड 15 16, ओके, 5 वैल्यूज़ मैंने इंसर्ट की। अब अगर मैं वैल्यू इंसर्ट करना चाहता हूँ 1, तो ये देख ले, शो हो रहा है स्टैक इज़ फुल, कौन सा ऑपरेशन आपने परफॉर्म करना है, पुश ऑपरेशन, पॉप और प्रिंटिंग के लिए, तो ये स्टैक फुल है, मैं इंसर्शन नहीं कर सकता, अब वैल्यू मैं इंसर्ट नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि स्टैक ऑलरेडी फुल है, टॉप जो लिमिट था वो उसको पहुंच गया है, टॉप ग्रेटर देन आर इक्वल इन साइज ऑफ द स्टैक तक पहुंच गया है। अब अगर इसमें से मैं पॉप करना चाहता हूं, तो ठीक है, वैल्यू पॉप हो गई, चेक कर ले, 12 13 14 एंड 15 चार वैल्यूज़ रह गई, जो चौथी वैल्यू है वो पॉप हो गई है, ठीक है। अब अगर दोबारा से मैं पॉप करना चाहता हूँ, 15 भी वैनिश हो गई, दोबारा से पॉप कर देता है, 14 भी ख़त्म हो गई, दोबारा से पॉप कर दे, 13 वैल्यू भी ख़त्म हो गई, अब दोबारा से पॉप कर दें, 1 जो 12 वैल्यू थी वो भी ख़त्म हो गई। अब अगर मैं दोबारा से पॉप करना चाहता हूँ, ठीक है, तो ये देख ले, अब मुझे मैसेज होगा स्टैक इज़ एम्प्टी, अंडर फ्लो कंडीशन, यू कैन नॉट डिलीट एन एलिमेंट बिकॉज देयर इज़ नो एलिमेंट इन द स्टैक, ओके, आप स्टैक से जो है कोई एलिमेंट डिलीट नहीं कर सकते, स्टैक ऑलरेडी एम्प्टी है, ओके। जब तक मैं ज़ीरो प्रेस नहीं करता तब तक ये मेरे पास इसी तरह ही चलेगा, 1 के लिए इंसर्शन करेगा, 2 पे डिलीशन करेगा, 3 पे जो है वो प्रिंटिंग करेगा, अगर कोई और वैल्यू आपने डाली 4 5 6, तो ये आपको सेम इट इज़ वही शो करेगा कि 1 के लिए पुश के लिए 1 चूज़ करो, पॉप के लिए 2 चूज़ करो, अप टू सो ऑन। जब तक अगर मैं 0 प्रिंट प्रेस कर लेता हूँ, तो ये देखें कंट्रोल गेट सी एच पे आ गया। अब अगर मैं कोई भी की प्रेस कर लेता हूँ, तो मेरे पास कंट्रोल बाहर आ जाएगा, ठीक है,
ऑपरेटिंग सिस्टम को कंट्रोल चला जाएगा। तो ये हमारे पास थी स्टैक के हवाले से, स्टैक के ऑपरेशंस के हवाले से कि स्टैक पे काम किस तरह से करता है और उसके सारे के सारे ऑपरेशन ये हमने चेक कर लिए। ठीक है, होप आप लोगों को जो है आपको समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।